पीछे भी आप देखिए ये मुंबई हाईवे था। अभी हम मुंबई हाईवे के बाद टूर करके गांव के सामने है, जैसे वो आपके बैनर के सामने है। और ऊपर से वो जो फॉगी टाइप है, देखो वो सब पूरा माउंटेन, वहाँ पे हमारा स्पॉट है। तो चलो गाइस, मैं आपको रोड पे दिखाऊंगा कि क्या क्या दिखने मिलेगा और जो हम लोग को सीन मिलेगा आपको दिखाता रहूँगा। चलो मिलता है। तो गाइस हम लोग यहाँ से निकल चुके हैं घाट सेक्शन में, जो अब आपको आगे दिखाने वाला हूँ कि क्या क्या देखने के लिए मिलेगा। तो चलो आपको सीन दिखाऊंगा, आप देख सकते आपको बोला था कि गाड़ी पे चलते चलते आपको मैं ऐसे ही सीन दिखा रहा हूँ, क्योंकि बाइक पे राइडिंग करने का मज़ा ही कुछ अलग रहता है, आपको भी वैसे मालूम है। और वैसे अभी मैं बाइक पे हूँ और आप सीन देख के मज़ा लो। आपको कैसे भी पता है कि ये बारिश का मौसम नहीं है, फिर भी बारिश आना जाना कर रहे हैं। हम लोग हमारे डेस्टिनेशन को ऐसे धीरे धीरे आगे निकलते जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि रोक भी नहीं सकते, क्योंकि रोके तो फिर नाइट हो जाता है और हम लोग को 177 किलोमीटर ट्रैवल करना है। इसीलिए हम धीरे धीरे निकल रहे हैं। और वैसे ही बाइक का मज़ा आपको मालूम है बारिश के मौसम में कैसा आता है, जो राइडर है वो फील कर रखे होंगे। चलो आप देखते जाओ आगे क्या होता है। देख ही रहे होंगे, मज़ा लो। आप ही के लिए ये ट्रिप हम निकाले हैं। चलो अभी आगे क्या देखने मिलेगा आप भी देखते रहो। तो जैसे आप देख रहे हो कि अभी थोड़ा चालू होने लग गया, धीरे धीरे थोड़ा रेन जो आप देख रहे हो धीरे धीरे चालू होने लग गया है। और इसी कारण हमारा डेस्टिनेशन जो है वो थोड़ा लेट होता है, ऐसे लग रहा है मेरे को भी, क्योंकि अगर रेन थोड़ा जल्दी बंद हो गया है तो हम भी कोशिश करेंगे कि हमारा डेस्टिनेशन को जल्दी रीच करने का। तो ये घाट सेक्शन चालू हो गया है। ये ऐसे मतलब कर्नाटक और गोवा के बॉर्डर पे है ये, मतलब ये वाला स्पॉट है, आपको देखने मिलेगा कि कैसा है। आप मज़ा लो। चलो जैसे आप देख रहे होंगे कि हम दोनों गाड़ी के साथ निकलते हुए आगे, इतना स्पीड नहीं जा रहे हैं, आपको मालूम है नॉर्मल स्पीड है 63, आप देख सकते हो डिस्प्ले में। और आपको एक एक्सपीरियंस वाली बात शेयर करना चाहता हूँ। ऐसे आप सीन भी देखो और ऐसे बात सुनते भी जाओ, मज़ा है कुछ। ये मेरे साथ ही हो रखा है। जब आप गूगल मैप यूज़ करते हो तो हम लोग डेस्टिनेशन कहीं और का डालते हैं और निकलता कहीं और है। तो उससे अच्छा यहाँ पे आजू बाजू जो भी हमारे भाई लोग रहते हैं उसको आप पूछ के, अगर ये रास्ता वहीं पे जा रहा है बोलने से एक बार क्लियर कर लेने से अच्छी बात है। क्योंकि हम लोग एक ही दम में 60-70 किलोमीटर आगे चले जाते हैं, फिर वहाँ से फिर ऐसे 60-70 किलोमीटर आगे जाने के बाद फिर डेस्टिनेशन रॉन्ग आ गया तो फिर यू टर्न लेना पड़ता है ना। तो पूरा डिपेंड गूगल मैप पे मत रहो, क्योंकि पहले गूगल मैप के पहले हम लोग इंसान लोग ही से पूछते हुए हम लोग आगे जाते थे, हाँ भाई ये रास्ता कहाँ पे जाता है। तो गाइस ये मैं आपको छोटी सी स्टोरी आपके सामने शेयर किया। चलो आगे देखते जाए। गाइस जैसे आप देख रहे हो सीन एक लेक टाइप है। जैसे मैं आपको गाड़ी में बोला कि ये सीन वो सीन, तो अभी लो ये मज़ा लो, जब तक हम भी गाड़ी और हम भी थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं, क्योंकि लगातार 50 किलोमीटर हम भी ट्रैवल किए, राइड किए थोड़ा। तो आप भी मज़ा करो और हम भी थोड़ा रेस्ट कर लेते हैं। चलो बाद में मिलेंगे।
है गाइस, जैसे मैंने पहले आपको बोला था कि उस व्यू से वो पहाड़ क्लियर नहीं दिख रहा था, फॉगी टाइप दिख रहा था, तो हम लोग निकल चुके हैं। मैंने आपको जैसे पहले बोला था कि मैं जो भी सीन गाड़ी पे होगा मैं दिखाते जाऊंगा आपको। और वैसे मैं पहले जैसे डायलॉग मार के आपको पकाना नहीं चाहता हूँ। सीन का मज़ा लो, मैं आपको जहाँ पे अच्छा सीन होगा मैं वहाँ पे आपको दिखाता जाऊँगा। और ऐसे मैं आपको छोटा स्टोरी बोलते जाऊँगा। ठीक है, फिर आप देख रहे हो कि हम एक छोटे से गांव में, मतलब सिटी टाइप ही है, यहाँ पे बहुत ख़राब ट्रैफिक जैम जैसे हो गया है, पता नहीं आगे क्या हो गया होगा। तो 15 मिनट से हम लोग फंसे हुए ये ट्रैफिक में। आप वैसे देख ही रहे होंगे कि ठीक है। फिर गाइस, आगे ट्रैफिक क्लियर होने के बाद मैं आपको फिर वापस सीन दिखाऊंगा। चलो। हम आ चुके हैं जिस डेस्टिनेशन में हम आना था, उस डेस्टिनेशन में हम आ चुके हैं। यहाँ पे वैसे डेस्टिनेशन शादी चल रहा है ऐसा लग रहा है मेरे को, वो आपको भी लग रहा होगा देख के। तो वही हम लोग अभी और एक 500 मीटर पे हमारा डेस्टिनेशन कंप्लीट होता है। तो ऐसे ऑफ रोडिंग करना ही पड़ेगा, क्योंकि हम लोग ऑफ रोडिंग में हम आ ही रहे, आपको पता ही है। वैसे इतना भी ऑफ रोडिंग अच्छा नहीं है, गाड़ी का हालत सब बिगड़ जाता है वापस जाने के बाद। तो गाइस, ये आप जैसे देख रहे हो, ये हमारा सामने का डेस्टिनेशन कंप्लीट होता हुआ नज़र आ रहा है। और ये इसी के साथ हमारा डेस्टिनेशन कंप्लीट है। तो इसके आगे मैं आपको बाद में तो है गाइस, जैसे आप देख रहे हो कि लाइन से हम लोग पार्किंग कर ही दिए है। अब उसके बाद हमारी अभी नेक्स्ट हमारी डेस्टिनेशन है यहाँ से 16 किलोमीटर बाई वॉक चल के जाने का। तो आपको मालूम ही चल रहा होगा कि अभी आगे कितना मज़ा आने वाले है, कितना फटने वाली है, क्योंकि यहाँ से हमारा ट्रैकिंग चालू होता है। और अभी आप ही को मालूम होगा आगे क्या होगा, मैं आपको दिखाते जाऊँगा मेरे GoPro थ्रू से।